स्वागत है दोस्तों एक और हमारे न्यू ब्लॉग में। तो आज का ब्लॉग होने जा रहा है 4 बेस का साउंड चेक। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम लोग 4 बेस नया ले के आ चुके हैं, जो कि यहाँ रखाया है, जो कि नया है, अभी मार्केट में लॉन्च हुआ है। देख ही सकते हैं सिंगल बेस है, 4 पीस है अपने पास, जो कि हम लोग के पास अभी नया लिए हैं और धीरे से ऐड भी करेंगे इसको। तो पहले इसका रिव्यू देखते हैं, कैसा है इसका रिस्पांस। तो अभी ले जाने वाले हैं थोड़ी देर में इसको बजने के लिए, बजा के देखते हैं वहाँ कैसा है साउंड चेक, फिर आपको बताते हैं उसके बाद। तो गाइस साउंड चेक में थोड़ा टाइम लगेगा, उतना से हम लोग भेल खाते हैं इधर। तो दीपक भाव नमस्ते, कुछ बोलोगे? इधर साउंड चेक में इधर मालिक फुल टाइम लगा रहे हैं अभी, लेकिन मालिक का भी जेब थोड़ा ढीला करना पड़ता है ना, इसीलिए भेल बनवा रहे हैं दादा से इधर पवन भाई शहर में।